कल हम लोग ने क्वेश्चन नंबर 40 तक डिस्कस कर लिए थे, उसी के आगे का एरिया आज शुरू करेंगे। और कोशिश करूंगा अगर लास्ट में थोड़ा टाइम बचता है तो द इंपॉर्टेंट सेक्शंस एज फार एज टिल सेक्शन नंबर 265 इज कंसर्न, तो वो भी साथ में मेंशन करूंगा। ठीक है, आई होप कुछ एक लोग अभी नहीं आए हैं। चलो आ जाएंगे, स्टार्टिंग विद द टॉपिक फॉर टुडे। ठीक है, क्वेश्चंस को कंटिन्यू करते हैं। जस्ट Yes, the first question is again, कल भी हम लोगों ने इस टॉपिक पे डिस्कशन किया था। Again, I'm taking the question from there itself. Question है आपका, confession recorded by a magistrate under chapter number 12 of the CRPC or under any other law for a time being in force shall be presumed to be genuine under which section? 164, 281, section 80 or none of the above? So, as we have discussed in the yesterday's class itself, the section number 80 of the Indian Evidence Act states that the statements or confessions or other records are to be presumed to be genuine as far as section number 80 is concerned. ठीक है, records की जो genuineness है उसकी बात section number 80 के अंदर। ठीक है, coming to the next one, just yeah, the question is the magistrate can make an order directing the investigation under 159 of the CRPC when? किन situations में 159 के अंदर magistrate जो हैं वो पुलिस ऑफिसर्स को इन्वेस्टिगेशन का ऑर्डर दे सकते हैं। तो ऑप्शंस आर, पुलिस नॉट कंडक्टेड द इन्वेस्टिगेशन प्रॉपरली, द पुलिस हैज चूजन नॉट टू इन्वेस्टिगेट, द एफआईआर हैज नॉट बीन लॉज्ड, और ऑल ऑफ द अबव। 159 में जो इन्वेस्टिगेशन का ऑर्डर है वो कौन सी सिचुएशन में पास किया जाता है? यस, क्विकली, दिस इज वेरी सिंपल क्वेश्चन एंड यस्टरडे ऑल्सो वी हैव डिस्कस्ड, कसर ध्यान से आंसर देना है। 159 के अंदर during the preliminary inquiry if the magistrate is of the view that the investigations should be conducted, so after conducting the preliminary inquiry order de sakte hain ya fir directly jo hai investigation ke order pass kiye ja sakte hain. Screen is not visible, Shalini meri taraf se jo screen is shared, theek hai, mere khayal se ya to aapne jahan pe participants hote hain na wahan pe dekhna, zara koi issue na ho, ya fir dobara se join karke dekho। ठीक है, मेरे ख्याल से बाकी सभी लोगों को विजिबल होना चाहिए। इज इट विजिबल? यस कसक, इज द स्क्रीन इज विजिबल? यस सर। ठीक है, शालिनी एक बार दोबारा से रिकनेक्ट कर लो। चलो, सो एज फार एज दिस क्वेश्चन इज कंसर्न दैट द मैजिस्ट्रेट कैन मेक एन ऑर्डर डायरेक्टिंग द इन्वेस्टिगेशन अंडर 159 ऑफ द सीआरपीसी वेयर द पुलिस हैज चूजन नॉट टू इन्वेस्टिगेट, कि अगर पुलिस वाले इन्वेस्टिगेशन नहीं करना चाहते हैं, वो मना कर रहे हैं, और जब अकरेंस रिपोर्ट मैजिस्ट्रेट के सामने सबमिट किया गया, तो मैजिस्ट्रेट चाहे तो प्रीलिमिनरी इंक्वायरी कंडक्ट करके इन्वेस्टिगेशंस का ऑर्डर पास जो है वो कर सकते हैं। सो जनरली एज फार एज दिस क्वेश्चन इज कंसर्न द आंसर शुड बी ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, वेयर द पुलिस ऑफिसर्स हैव रिफ्यूज्ड टू गो फॉर द इन्वेस्टिगेशन। ठीक है, अगले सवाल पे आते हैं। द क्वेश्चन इज रिलेटेड टू 161 सबसेक्शन 3 सीआरपीसी। सवाल है दैट व्हिच ऑफ द फॉलोइंग मे फॉल विद इन द स्टेटमेंट रिकॉर्डेड अंडर सेक्शन 161 सबसेक्शन 3 ऑफ द सीआरपीसी। इनमें से कौन सी जो सिचुएशन है वो 161 सबसेक्शन 3 के अंदर फॉल करती है? पहला है, इफ द विटनेस हिमसेल्फ राइट्स अ स्टेटमेंट एंड हैंड्स ओवर टू द इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ इन्वेस्टिगेशन। If the statement has been made per se without any examination. Number three is if the statement was not recorded in the question answer form by the IU during the examination of the witness. And last one is all of the above. Which of the following may fall within the statement recorded under 161 subsection 3? Which of the following may fall within the statement recorded under 161 subsection 3? 161 subsection 3 के अंदर कौन सा statement जो है वो आना चाहिए? If the witness himself writes a statement and hands it over to the investigating officer during the course of investigation, speakers mute करके रखेंगे please।
Number two is if the instatement has been per se made without any examination. If the statement has not recorded in the question answer form by the IU during the examination of the witness. ध्यान से सवाल का जवाब देना है. ऑप्शन नंबर सी को थोड़ा सा फोकस करके पढ़ लो. ऑप्शन नंबर सी को ध्यान से पढ़िए. देखो 161 के अंदर जो प्रोसेस है, दैट इज 161 का सबसेक्शन 1 कहता है कि द पुलिस ऑफिसर, दैट इज द इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर्स जो हैं, वो लोगों को ओरली एग्जामिन करते हैं. और अगर ओरल एग्जामिनेशन के बाद आपको लगता है कि किसी व्यक्ति की स्टेटमेंट का सेपरेट एंड ट्रू रिकॉर्ड मेंटेन करना है, तो फिर आप उसको लिखित में उतार लोगे. ठीक है. सो ऑप्शन नंबर ए कह रहा है दैट इफ द विटनेस हिमसेल्फ राइट्स अ स्टेटमेंट एंड हैंड्स इट ओवर टू द इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ इन्वेस्टिगेशन, तो ये जो है 161 के अकॉर्डिंगली रेगुलेटेड नहीं है. ठीक है. नंबर टू, इफ द स्टेटमेंट हैज बीन पर से मेड विदाउट एनी एग्जामिनेशन, ये भी नहीं होगा बिकॉज 161 जनरली टॉक्स अबाउट द एग्जामिनेशन. लेकिन ऑप्शन नंबर सी अगर आप ध्यान से पढ़े, लिखा है इफ द स्टेटमेंट वॉज नॉट रिकॉर्डेड इन द क्वेश्चन आंसर फॉर्म बाय द आईयू ड्यूरिंग द एग्जामिनेशन ऑफ द विटनेस, कि जब एग्जामिनेशन किया जा रहा था, ओरल एग्जामिनेशन विटनेस का किया जा रहा था, उस दौरान अगर व्यक्ति का स्टेटमेंट नहीं उतारा गया, तो 161 सबसेक्शन 3 के अंदर वी कैन गो फॉर द सेपरेट एंड ट्रू रिकॉर्ड ऑफ दैट पर्सन स्टेटमेंट. द राइट आंसर ओवर दिस क्वेश्चन इज ऑप्शन नंबर सी. ठीक है, अगले सवाल पे आते हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन इज रिलेटेड टू 162 सबसेक्शन 1. कह रहा है द प्रोहिबिशन इम्पोज्ड अंडर 162 सबसेक्शन 1 सीआरपीसी विल नॉट अप्लाई इन द केसेस ऑफ डाइंग डिक्लेरेशन. Statement made to the police which leads to the discovery of the facts, both A and B, none of the above. Yes. Section number 161 subsection 2 के अंदर exceptions की बात की गई है, and generally states that any statement recorded during the course of investigation by the police officers cannot be used for any purpose, but such statements can be used for contradictions, such statements can be used as a dying declaration, and such statements can be used as the discovery statements under section 27 of the Evidence Act. 32 subsection subclause 1 evidence, 27 evidence jo hai wo 162 ke andar ek exceptional, ya hum keh sakte hain ki saving clause jo hai wo rakha gaya hai. The answer is both A and B. Agla sawal hai, again 159 se relate kar raha hai. An order directing investigation under 159 of the CRPC can be made by the court on the motion of aggrieved person, suo motu, by the informant, or any other person. Yes. My screen is, I think, it is visible to some of you. Kuch ek ko visible nahi hai. I don't think it is. Just hold on. ठीक है, अभी विजिबल है कि नहीं है देख लो एक बार. ठीक है, मेरे ख्याल से तो विजिबल होना चाहिए. ठीक है, अगर किसी में कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो यू कैन रिकनेक्ट. ठीक है, लिंक से दोबारा से रिकनेक्ट कर लेना तो ठीक हो जाएगा. क्वेश्चन है, an order directing the investigation of 159 of the CRPC can be made by the court on the motion of aggrieved person, suo motu by the court, on the motion of the informant, or any of the above. 159 के अंदर जो court है, investigation का order किन basis पे pass करता है? That is, neither the aggrieved person will move any application, neither the informant will move, rather the court will go for that suo motu. ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आप लोगों ने आंसर दिया मेरे ख्याल से. ठीक है, अगला सवाल है, द इन्वेस्टिगेशन ऑर्डर अंडर 156 सबसेक्शन 3 ऑफ द सीआरपीसी कैन बी मेड, द ऑर्डर इन्वेस्टिगेशन ऑर्डर अंडर 156(3) सबसेक्शन ऑफ द सीआरपीसी कैन बी मेड ऑन द एप्लीकेशन ऑफ द पार्टीज, ऑन द एप्लीकेशन ऑफ द इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर, बाय द कोर्ट इटसेल्फ, सो मोटो, और बोथ ए एंड सी. यस, an investigation order under 156(3) of the CRPC can be made on the application of the parties, on the application of the investigating officer, by the court suo motu, or both A
and C. So I'm looking that most of you are giving the answer that is D. Both A and C जो है वो correct answer है. Parties जो है जो informant है वो भी application लेके जा सकते हैं. Even the court has the power under 156(3) to order the police authorities to conduct the investigations. अगला सवाल है. It is a precognizance order. It is a precognizance order. 156 subsection 3, 159 investigation under 202 CRPC and both A and B. Which of the following is a precognizance order? सवाल समझ के बहुत सारी एक्सप्लेनेशन आ सकती हैं, सब्जेक्टिव अप्रोच आ सकते हैं, लेकिन जहां तक सवाल कंसर्न है ऑप्शंस में बेस्ट सुटेबल ऑप्शन हमें जो है वो लेके आना है. प्री कॉग्निजेंस का मतलब सिंपल सा समझ लो कि जब तक सेक्शन 190 के अंदर मजिस्ट्रेट ने कॉग्निजेंस नहीं लिया उससे पहले कौन से ऑर्डर के अंदर इन्वेस्टिगेशन कौन सी सेक्शन के अंदर इन्वेस्टिगेशन का ऑर्डर जो है वो पास किया जा सकता है. 156(3) के अंदर हम करते हैं, 159 के अंदर भी कर सकते हैं, लेकिन 202 के अंदर जो है पोस्ट कॉग्निजेंस स्टेज पे ही आप इन्वेस्टिगेशन के ऑर्डर्स पास करते हैं. द राइट आंसर ओवर हियर इज डी. ठीक है, कसक आपने ध्यान रखना है 156 सबसेक्शन 3 का ऑर्डर हो या 159 का ऑर्डर हो, पुलिस रिपोर्ट वाले केसेस में मतलब चैप्टर 12 के अंदर जो प्रोसीडिंग्स है तो दोनों ही प्री कॉग्निजेंस स्टेज पे पास किए जा सकते हैं. ठीक है, coming to the next question, occurrence of every cognizable offence shall be forthwith informed to the concerned magistrate. The act of criminal procedure code expresses the same view under 154, 155, 156 or 157. bahut hi simple sawal hai aaj. theek hai, Surinder has given the answer that is D. Section number 157 tells you the procedure for investigation. And 157 के अंदर ही occurrence report को भेजने का process बताया गया है. ठीक है, how the police officer will conduct the investigation, how the occurrence report is to be submitted to the magistrate, etc. Everything is there in section number 157. ठीक है, अगले सवाल पे आते हैं. In the case of a non-bailable offence, बड़ा important सवाल है, हिमाचल जुडिशरी में last year पूछा भी गया था. In a case of a non-bailable offence, a bail granted by a magistrate can be cancelled under 437 subsection 5 of the CRPC by the magistrate granting bail, by the court of sessions, by the high court, or all of the above. Yes, very important. Direct nahi kholna hai. Yes, in a non-bailable offence, a bail granted. Kasak 437 subsection 5 dhyan mein rakho. कितनी बार समझाया है. इन अ नॉन बेलेबल ऑफेंस अ बेल ग्रांटेड बाय अ मजिस्ट्रेट कैन बी कैंसल्ड अंडर 437 सबसेक्शन 5 ऑफ द सीआरपीसी कैन बी कैंसल्ड बाय व्हिच ऑफ द कंसर्न कोर्ट और मजिस्ट्रेट. नंबर 1 है बाय द मजिस्ट्रेट ग्रांटिंग बेल, बाय द कोर्ट ऑफ सेशंस, नंबर 3 बाय द हाई कोर्ट, एंड द लास्ट वन इज ऑप्शन नंबर डी दैट इज ऑल ऑफ द अबव. द करेक्ट आंसर ओवर हियर इज ऑप्शन नंबर ए दैट इज द मजिस्ट्रेट हु इज ग्रांटिंग बेल can cancel the bail under section 437 subsection 5. देखो कितना सिंपल सवाल, क्लास में तीन बार मैंने रिपीट भी किया था. ठीक है, इसको मत गलत करना, फिर भी यहाँ पे गलती है. बाय द कोर्ट ऑफ सेशन या बाय द हाई कोर्ट जो है ये कैंसिलेशन हो सकती है, लेकिन ये कैंसिलेशन होगा 439 के अंदर. ठीक है, 439 के अंदर. ठीक है, शालिनी यू आर ऑल्सो सेइंग सी. नो, 437 सबसेक्शन 5 सीआरपीसी निकालिए. चलो सभी लोग गलत दिशा की तरफ चल रहे हैं. 437 सबसेक्शन 5 निकालो जल्दी से. जब भी 437 के अंदर मजिस्ट्रेट बेल देते हैं या पुलिस ऑफिसर्स ने भी अगर बेल दे रखी है तो उस बेल को कैंसिल करने का राइट कंसर्न्ड मजिस्ट्रेट का है. ठीक है, यू जस्ट गो फॉर सेक्शन नंबर 437 सबसेक्शन 5. और ये सवाल इतना इंपॉर्टेंट है, लास्ट ईयर भी पूछा गया, फिर भी बच्चे गलत कर रहे हैं. ठीक है, yeah, 437 subsection 5. Any court which has released a person on bail may, if it considers it necessary to do, direct that such person be arrested and commit to custody. तो जिस कोर्ट ने व्यक्ति को रिलीज किया है वही कोर्ट जो है उसको वापस उसकी बेल को कैंसिल करके कस्टडी में कमिट करवा सकती है. सो अल्टीमेटली एज फार एज द कंसर्न्ड क्वेश्चन इज देयर, द मजिस्ट्रेट हु इज ग्रांटिंग बेल अंडर 437 हैज द पावर टू cancel the bail.
ठीक है, क्लियर हो गया सभी को? 437 के अंदर सिर्फ मजिस्ट्रेट कैंसिल कर रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि कोर्ट ऑफ सेशन या हाई कोर्ट कैंसिलेशन नहीं कर सकते, वो कर सकते हैं, बट उनकी जो पावर है कैंसिल करवाने की बेल को, वो 437 के सबसेक्शन 5 के अंदर नहीं है, रादर इट इज अंडर सेक्शन नंबर 439। चलिए कमिंग टू द नेक्स्ट वन, सिर्फ सुष्मिता और सुरेंद्र ने सही जवाब दिया है इस सवाल का, ठीक है, बाकी लोग जो गलत जवाब दिए हैं इट इज नॉट एक्सेप्टेबल। अगला सवाल है, इन अ बेलेबल ऑफेंस द कंडीशंस कैन बी इंपोज्ड व्हाइल ग्रांटिंग बेल, इन अ बेलेबल ऑफेंस कंडीशंस कैन बी इंपोज्ड व्हाइल ग्रांटिंग बेल बाय द पुलिस, बाय द कोर्ट और द पुलिस एज द केस मे बी, ऑन नन ऑफ द अबव। इन अ बेलेबल ऑफेंस कंडीशंस कैन बी इंपोज्ड व्हाइल ग्रांटिंग बेल बाय द पुलिस, बाय द कोर्ट और अ पुलिस एज द केस मे बी, ऑन नन ऑफ द अबव। Yes, Shikha, Tanu, what is your answer? सभी लोग C की तरफ चल रहे हैं मेरे ख्याल से, ठीक है। As far as section number 436 is concerned, the police and the court both has the power to release a person on bail in the bailable offences, and दोनों ही जो है वो बेल पे अगर रिलीज कर सकते हैं, तो इन कंसर्न ऑप्शन में जो ऑप्शन नंबर सी था, दैट इज द बेस्ट सुटेबल ऑप्शन भी है, ठीक है। अगले पे आते हैं, question number 51, the committal proceedings under section number 209 of the CRPC are in nature of aid in investigation, inquiry, trial, either B or C. 209 ki jo prakriya hai committal proceedings ki, wo investigation ka hissa hai, inquiry ka hissa hai, trial ka hissa hai, ya both A, B or C hai? वैसे कब सवाल को ध्यान से नहीं पढ़ते हो, ठीक है, ये बहुत गलत बात है, ठीक है, सवाल को ध्यान से पढ़ना है। याद करो 209 जो है वो किस एरिया में फॉल करता है, 209 के अंदर क्या चीज लिखी गई है, ठीक है, और उसके बाद होता क्या है। यस, शिखा इज सेइंग दैट इट इज अ पार्ट ऑफ ट्रायल, ठीक है। यस सुष्मिता, व्हाट इज योर आंसर? इंक्वायरी, वेरी गुड, ठीक है। तनु अगर यहां पे हो तो तनु आपका जवाब क्या होना है? देखो एज फार एज द सेक्शन नंबर 209 इज कंसर्न, इट इज अ मैटर ऑफ इंक्वायरी, ठीक है, क्योंकि इस चीज को हमेशा ध्यान रखना कि द मोमेंट द मैजिस्ट्रेट टेक्स द कॉग्निजेंस इन एन ऑफेंस विच इज एक्सक्लूसिवली ट्रायबल बाय द कोर्ट ऑफ सेशन, कोई भी ऐसा अपराध जो कोर्ट ऑफ सेशन के द्वारा ट्रायबल है, उस केस में कॉग्निजेंस लेने की जो पावर है, दैट इज गिवन टू द जुडिशियल मैजिस्ट्रेट ऑफ फर्स्ट क्लास, ठीक है। अब मैजिस्ट्रेट जो है कॉग्निजेंस लेने के बाद, ही विल इशू द प्रोसेस अंडर 204, एंड आफ्टर 204 जो प्रोसेस सर्विंग होगा, एक्यूज कोर्ट के सामने आएगा, एंड देयर आफ्टर द डॉक्यूमेंट्स विल बी हैंडेड ओवर टू हिम। अगर पुलिस रिपोर्ट का केस है तो 207, और अगर कंप्लेंट केस है तो 208, और डॉक्यूमेंट हैंडओवर करने के बाद, बिकॉज़ द केस इज एक्सक्लूसिवली ट्रायबल बाय कोर्ट ऑफ सेशन, तो हम 209 के अंदर जो है वो कमिटल कर देंगे कोर्ट ऑफ सेशंस को। तो कमिटल प्रोसीडिंग्स जो होती है, दैट इज अ पार्ट ऑफ इंक्वायरी एज फार एज इट इज कंसर्न विद द मजिस्ट्रेट्स पावर, क्योंकि आप जब ट्रायल शुरू करते हैं, जितने भी लोग ट्रायल पे आ रहे हैं, देखो ट्रायल शुरू होगा कोर्ट ऑफ सेशन के पास जब सेक्शन नंबर 225 के ऑनवर्ड्स प्रोसेस शुरू हो जाएगा। सो कमिटल प्रोसीडिंग्स आर नॉट अ पार्ट ऑफ ट्रायल, बिकॉज ट्रायल सिर्फ तब शुरू होगा जब पब्लिक प्रोसिक्यूटर केस को ओपन करेंगे, और केस को ओपन करने के बाद एक्यूज के अगेंस्ट चार्जेस फ्रेम होंगे या वो डिस्चार्ज हो जाएगा, ठीक है। सो एज फार एज द कमिटल प्रोसीडिंग्स आर कंसर्न, इट इज नॉट अ पार्ट ऑफ ट्रायल, रेदर इट इज ओनली द पार्ट ऑफ द इंक्वायरी प्रोसीडिंग्स विच आर टू बी कंडक्टेड बाय द मैजिस्ट्रेट, ठीक है, ट्रायल नहीं है। ट्रायल का चैप्टर ऑल टुगेदर डिफरेंट है, और उस चैप्टर के अकॉर्डिंगली सेक्शन नंबर 225 से 237, अगर मैं कोर्ट ऑफ सेशंस की बात करूं, तो उसमें कमिटल की बात नहीं आती। इज इट क्लियर टू एवरीवन? ठीक है, अगले सवाल पे आ रहा हूँ। ये आप लोग छोटे छोटे क्वेश्चन हैं, सिंपल सिंपल सवाल है, इनके जवाब क्यों गलत कर रहे हो आई डोंट नो, ठीक है। या तो अभी भी आप लोग इसको ब्रशअप नहीं कर रहे हैं, कॉपीज को बार बार खोल के देखो, अलग अलग से चार्ट्स बनवा रखे हैं, यू हैव टू फॉलो दैट, ठीक है। ऐसे सवाल गलत करोगे तो आंसर
बहुत ज्यादा गलत हो जाएंगे, इसका ध्यान रखिएगा। अगला सवाल है, the court of session can take direct cognizance of an offence against accused persons not named in the charge sheet under 193, 319, both A and B, none of the same above, as the same is not allowed. ठीक है, the court of session can take direct cognizance of an offence against the accused persons not named in the charge sheet under 193, 319, both A and B. और none of the above have the same as the same is not allowed. ठीक है, मैंने कल भी यहाँ पे क्लेरिफिकेशन दिया था, जिन लोगों ने सी आंसर दिया है आपका आंसर जो है वो ठीक होगा, ठीक है, जो सिर्फ बी को मार्क कर रहे हैं आपका आंसर जो है वो गलत हो सकता है, क्योंकि कल भी मैंने धर्मपाल का जजमेंट रेफर किया था, उस जजमेंट में इंटरप्रिटेशन 193 का जब किया गया तो 193 के इंटरप्रिटेशन में एक्सेप्शंस आर देयर, है ना, एक्सेप्ट एज अदरवाइज प्रोवाइडेड The court of session cannot take direct cognizance and exceptions include 199 subsection 2 and 319. So hence, as far as the concerned given case is there, ठीक है, आप लोगों को जो आंसर है वो both A and B ही मार्क करना है, अगर आपका आंसर की में सवाल गलत आता है, मान लो ऐसा सवाल आ जाए और आंसर की में गलत जवाब आ रहा है, तो you can refer the Dharampal judgment and then your answer will be perfectly fine, ठीक है, इसका ध्यान रखिएगा। 319 डायरेक्टली कहता है कि अगर कोई व्यक्ति चार्जशीट जिसके अगेंस्ट फाइल नहीं हुआ, कोर्ट ऑफ सेशन उसके अगेंस्ट डायरेक्ट कॉग्निजेंस ले सकता है। यस, इट इज रिटन इन 319, बट व्हाटएवर इज रिटन इन 319 दैट इज इंप्लिसिट इन 193 इटसेल्फ, एंड दैट इज व्हाई द करेक्ट आंसर शुड बी बोथ ए एंड बी। ये बड़े ही ट्रिकी क्वेश्चंस हैं, अगर कोई एग्जामिनर इसको सीधे तौर पे बनाएगा ना, बिना धर्मपाल के जजमेंट को फॉलो किए, तो वो आंसर बी करेगा, ठीक है, लेकिन अगर आप लोगों ने इस जजमेंट को गो थ्रू किया है, सो अकॉर्डिंग टू दैट इंटरप्रिटेशन 193 शुड आल्सो बी रेफर्ड ओवर हियर। ठीक है, कमिंग टू द नेक्स्ट वन, अ केस कैन बी कमिटेड टू द कोर्ट ऑफ सेशन बाय द मजिस्ट्रेट अंडर 209, 323, 324, बोथ ए एंड बी। यस, A case can be committed to the court of session by magistrate under 209, 323, 324, both A and B. बहुत जल्दी से जवाब दिया करो, ठीक है? अगर सवाल जल्दी से समझ में आ जाए तो जल्दी से जवाब देना। ये simple simple question है, simple questions का simple answer आएगा, that is both A and B. 209 के अंदर the cases which are exclusively triable by court of session उनका committal होता है, और 323 के अंदर the cases which can be tried by the magistrate but the magistrate is of the view that the case is out to be tried by court of sessions, to wahan pe bhi committal kiya ja sakta hai, theek hai, so coming to the next one, agla sawal hai that any condition imposed by the magistrate while releasing the accused in a non bailable offense can be set aside by the magistrate himself, the court of sessions, the high court or all of the above. Agar koi condition magistrate ne इम्पोज की है एक्यूज को रिलीज करते समय, तो उस कंडीशन को कौन हटा सकता है? बड़ा ध्यान से सवाल का जवाब, ठीक है, ये वो नहीं है जो 437 सबसेक्शन 5 में आपने देखा, इट इज नॉट दैट। Some of you are saying A, some of you are saying court of session, some of you are saying high court, और कुछ एक D कर रहे हैं, that is all of the above. Yes. कोई credible answer अगर दे पाए, yes, any justifications from the side of any one of you? Yes, anyone? Sir, ये तो बिल्कुल भी नहीं होगा sir. ठीक है, सुष्मिता सिंह की इनमें से तो कोई भी आंसर नहीं है। नहीं सर, मैंने ऐसा नहीं बोला, ए तो बिल्कुल भी नहीं होगा, मतलब हाई कोर्ट या कोर्ट ऑफ सेशंस के पास होती है ना सर पावर। यस यस, ठीक है, और बाकी लोग जो डी और सी की तरफ जा रहे हैं, व्हाट अबाउट दोस कैंडिडेट्स? जस्ट होल्ड ऑन, आई थिंक देयर इज सम प्रॉब्लम। ठीक है, एक काम करते हैं, यू जस्ट टेक आउट सेक्शन नंबर
439, एक बार निकालिए जरा सीआरपीसी में सेक्शन को 439। देखो 439 में ये चीज लिखी है दैट द हाई कोर्ट और द कोर्ट ऑफ सेशन में डायरेक्ट दैट एनी कंडीशन इम्पोज्ड बाय द मजिस्ट्रेट व्हेन रिलीजिंग एनी पर्सन ऑन बेल विल बी सैटिस्फाइड और मॉडिफाइड। ठीक है, तो हमारा जो हाई कोर्ट है और जो हमारा कोर्ट ऑफ सेशन है दोनों के पास सेक्शन नंबर 439 ये पावर देता है कि जो भी कंडीशंस मजिस्ट्रेट ने एक्यूज को बेल देते समय लगाई हैं उन कंडीशंस को अगर सेटिस्फाइड करना पड़े तो हम कर सकते हैं। बट एज फार एज द मैजिस्ट्रेट इज कंसर्न, ठीक है, एज फार एज द मैजिस्ट्रेट इज कंसर्न सेक्शन नंबर 437 के अंदर कोई भी ऐसा क्लॉज नहीं है जो मैजिस्ट्रेट ने एक बार अगर कंडीशंस लगा दी हो तो उन कंडीशंस को सेट असाइड या मॉडिफाई करवाने का जिक्र करता हो। एंड हेंस द आंसर इन दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन इज नॉट देयर इन द ऑप्शंस इटसेल्फ। ठीक है, देखो यहां से अगर मैं ऑल ऑफ द अबव हटा के बोथ बी एंड सी पे अगर इसको लेके आऊं तो दैट शुड बी द राइट आंसर। बट एज फार एज द मैजिस्ट्रेट इज कंसर्न ही कांट सेट असाइड द कंडीशंस व्हिच हैज बीन गिव इंपोज्ड बाय हिम ऑन द पर्सन हूएवर इज रिलीज्ड ऑन बेल। ठीक है, सो द क्वेश्चन में जो जो ऑप्शंस हैं उनमें थोड़ी सी दिक्कत है। चलिए कमिंग टू द नेक्स्ट वन, the first proviso to section 162 subsection 1 CRPC makes an exception in the favor of the first proviso of 162 subsection 1 CRPC makes an exception in the favor of prosecution, court, accused or prosecution and defense. इसके favor में exception जो है, जो proviso जो है वो बनाया गया। शालिनी ने बहुत स्मार्टली आंसर किया, दैट इज एक्यूज्ड शुड बी देयर, एक्यूज्ड इज अ पर्सन हु गेट्स द बेनिफिट ऑफ 162 सबसेक्शन 1 प्रोविजन। ठीक है, सुष्मिता आप डी कह रहे हैं, दैट इज द प्रोसिक्यूशन एंड डिफेंस, डी शुड नॉट बी द राइट आंसर ओवर हियर। प्रोविजो का बेनिफिट किसे मिलता है? फर्स्ट प्रोविजो मेक्स एन एक्सेप्शन इन द फेवर ऑफ, इन द फेवर ऑफ को ध्यान से पढ़िए। देखो हमने प्रोसिक्यूशन के विटनेसेस को अगर हमने जो भी इनकी स्टेटमेंट्स थी पुलिस ऑफिसर्स के सामने उन स्टेटमेंट्स का यूज 162 के अकॉर्डिंगली देखा जाता है एंड द प्रोसिक्यूशन विटनेसेस कैन बी कॉन्ट्राडिक्टेड बाय द एक्यूज्ड ऑन द बेसिस ऑफ देयर प्रीवियस स्टेटमेंट्स। जो 162 का सबसेक्शन 1 का प्रोविजो है दैट इज जर्नली इन द फेवर ऑफ द एक्यूज्ड पर्सन। ठीक है, जस्ट होल्ड ऑन, ठीक है, यू आर सेइंग 162, एक मिनट। सिर्फ एक एक्सेप्शनल सिचुएशन है वहां पे जिसको आप यहाँ पे लेके आना चाहोगे बट दैट विल नॉट बी जनरली एप्लीकेबल। द रीजन इज दैट अनलेस एंड अंटिल दैट विटनेस इज टर्न्ड हॉस्टाइल, ठीक है, तो प्रोसिक्यूशन उस विटनेस को कॉन्ट्राडिक्ट खुद भी कर सकते हैं बट अल्टीमेटली दैट इज अगेन इन द फेवर ऑफ द एक्यूज पर्सन। ठीक है, सो उसका ध्यान रखना है, जस्ट हो किसके बेनिफिट के लिए, किसके फेवर में आपने जो है 162 सबसेक्शन 1 का प्रोविजो बनाया है। आई एम शोइंग इट ऑन द स्क्रीन, यस, ठीक है, प्रोविजो को अगर आप ध्यान से पढ़ें सो यूज जो है वो सिर्फ डिफेंस कर पाता है और प्रोसिक्यूशन सिर्फ तब करेगा अगर प्रोसिक्यूशन का विटनेस हॉस्टाइल हो गया और अगर वो विटनेस हॉस्टाइल हो गया अल्टीमेटली इट विल गेट बेनिफिट to the accused person itself, ठीक है ना, provided that when any witness is called on for the prosecution inquiry or trial whose statement is reduced into writing as a forceit or any part of his statement if duly proved may be used by the accused and with the permission of the court by the prosecution to contradict such witness। अब यहाँ पे तो prosecution लिखा है लेकिन एक चीज का ध्यान रखना कि कभी भी prosecution अपने witness को contradict generally नहीं करता है। प्रोसिक्यूशन अपने विटनेस को कॉन्ट्राडिक्ट सिर्फ तब करेगा अगर प्रोसिक्यूशन का विटनेस हॉस्टाइल डिक्लेयर हो चुका है एज पर 154 ऑफ द एविडेंस एक्ट।
इसका ध्यान रखना. सो इन हूज फेवर द हॉस्टैलिटी ऑफ द विटनेस विल बी देयर इन द फेवर ऑफ द एक्यूज्ड और नॉट. यस सुष्मिता. यस सर, सब मुझे समझ आ गया. मैं एक्चुअली वहां पे प्रोसिक्यूशन पे वर्ड यूज हुआ है ना, उससे कंफ्यूज हो रही थी, आपने एक कारण बता दिया. हाँ, उसमें बस ये है कि प्रोसिक्यूशन अपने विटनेस को डायरेक्टली कभी भी कॉन्ट्राडिक्ट नहीं करेगा, कभी भी क्रॉस एग्जामिन नहीं करेगा, अनलेस एंड अंटिल द विटनेस इज टर्न्ड हॉस्टाइल. ठीक है, अब विटनेस अगर हॉस्टाइल टर्न हो गया तो एक्सेप्शन मतलब बेनिफिट किसको है, एक्यूज को बेनिफिट. एंड दैट इज वाई एज पर द क्वेश्चन द एक्सेप्शन इज इन द फेवर ऑफ द एक्यूज पर्सन. इसको हमेशा ध्यान रखना, ये सवाल बहुत बार पूछा गया. पार्टी जिसके लिए वो कोर्ट के अंदर हाजिर हुआ है. ठीक है, अगर वो प्रोसिक्यूशन का विटनेस है और प्रोसिक्यूशन की को अगर फेवर नहीं कर रहा है, ठीक है, रेदर ही इज मेकिंग समथिंग विच इज कॉन्ट्राडिक्टेड टू हिज प्रीवियस स्टेटमेंट्स, और ही इज नॉट डिस्क्लोजिंग द रियल फैक्ट्स बिफोर द कोर्ट, और ही इज फेवरिंग द अदर पार्टी, देन ही कैन बी टर्न्ड हॉस्टाइल. ठीक है, मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ उसने जो 161 में पुलिस वालों को कहा था उसके कॉन्ट्राडिक्शन में आज कुछ कह रहा है. रेदर बहुत सारे तरीके हैं हॉस्टाइल विटनेस को बनाने के, कि आपने जैसे प्रोसिक्यूशन को बहुत कुछ चीजें बताई लेकिन कोर्ट के सामने जब आपका बयान दर्ज हो रहा था तो यू आर नॉट डिस्क्लोजिंग द फैक्ट्स, रेदर यू आर डिस्क्लोजिंग समथिंग विच मे बी टर्न्ड बाय द कोर्ट इन द फेवर ऑफ द एक्यूज्ड पर्सन इटसेल्फ. वो कुछ एक चीजें जो है हॉस्टैलिटी को ध्यान में रख के देखी जाती है. ठीक है, कि कौन से ग्राउंड से जिस व्यक्ति को हॉस्टाइल डिक्लेयर करवा दें. बट वट एवर यू आर स्टेटिंग दैट इज ऑल्सो फाइन. ठीक है, द पर्सन इज मेकिंग द रिट्रैक्टेड स्टेटमेंट्स. लेकिन वो कुछ ऐसी स्टेटमेंट्स दे रहा है जो एक्यूज के फेवर में जा सकती है. ठीक है, तो व्यक्ति को हॉस्टाइल डिक्लेयर करवाना अपने आप में एक प्रोसिक्यूशन के ऊपर बहुत सिग्निफिकेंस उसका देखा जाता है, बिकॉज प्रोसिक्यूशन ऐसे किसी भी विटनेस को हॉस्टाइल डिक्लेयर नहीं करवाएगा, बिकॉज प्रोसिक्यूशन के विटनेसेस की क्रेडिबिलिटी पे ही पूरा का पूरा केस जो है वो डिपेंड करता है. नंबर टू, कि अगर कोई विटनेस हॉस्टाइल डिक्लेयर हो भी चुका है तो प्रोसिक्यूटर की मर्जी होती है कि वो उसे क्रॉस एग्जामिन करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं, और अगर प्रोसिक्यूटर विटनेस को क्रॉस एग्जामिन करना चाहते हैं तो ही मस्ट बी वेरी मच कॉशियस अबाउट दैट. द रीजन इज कि अगर प्रोसिक्यूशन ने अपने ही विटनेस को क्रॉस एग्जामिन करके उसकी क्रेडिबिलिटी को शेक कर दिया तो जो उस विटनेस की स्टेटमेंट्स प्रोसिक्यूशन के फेवर में आ रही थी उस पर भी कोर्ट रिलाय नहीं करता है. ठीक है, तो दैट इज ऑल टूगेदर द डिफरेंट थिंग दैट हाउ द हॉस्टैलिटी इज टू बी डन. 154 के अंदर पूरा एक डोमेन है ना, कि 154 ये कहता है ना कि आपने अगर प्रोसिक्यूशन के फेवर में कुछ एक स्टेटमेंट दिए कुछ एक नहीं दिए तो जितना आपने पार्टली स्टेटमेंट प्रोसिक्यूशन के फेवर में दिया है या जिस भी पार्टी के फेवर में दिया है उतना हम यूज कर सकते हैं. लेकिन एट द सेम टाइम अगर प्रोसिक्यूटर जो है अपने विटनेस को हॉस्टाइल डिक्लेयर करवा के उसको क्रॉस एग्जामिन करना शुरू कर देंगे तो ही मस्ट बी वेरी मच कॉशियस एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम, क्योंकि उसकी क्रेडिबिलिटी की बात है ना सारी. तो अगर आप उसकी क्रेडिबिलिटी शेक कर देंगे तो जो वो प्रोसिक्यूशन को फेवर दे रहा था वो भी खत्म हो जाता है. तो वो तो चलो एविडेंस का काम है. ठीक है, हाउ इट इज टू बी गॉन थ्रू. एविडेंस के सवाल आएंगे तो विल डिस्कस दीस टाइप ऑफ क्वेश्चंस आल्सो. ठीक है, कमिंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, द प्रोविजो टू सेक्शन 162 ऑफ द सीआरपीसी इनेबल्स. सेक्शन 162 से बहुत सारे सवाल आ रहे हैं. पहला जो अभी जो हमारे सामने क्वेश्चन है, दैट इज प्रोविजो टू सेक्शन 162 सीआरपीसी enables the accused to make use of the statements recorded during the investigation by the police under 167-161 to contradict the witness, the prosecution in the re-examination to rely upon any part of the statement recorded under 161 used by the defense to contradict the witness, both A and B, none of the above. Bahut simple sawal hai, kal bhi aisa hi sawal humne discuss kiya tha. Shalini ji, dhyan se kal jo kiya tha usko yaad karo. 162 की स्टेटमेंट्स में सॉरी 162 जो यूज बताता है उसमें क्या होता है कि आपने ये प्रोसिक्यूशन का विटनेस है PW1 आज कोर्ट के सामने अपनी एविडेंस रिकॉर्ड करवाने आया. ही इज गिविंग द टेस्टिमनी बिफोर द कोर्ट. ठीक है, आज जब ये टेस्टिमनी कोर्ट के सामने दे रहा था तो चीफ एग्जामिनेशन होने के बाद जब क्रॉस एग्जामिनेशन की स्टेज आई तो क्रॉस एग्जामिनेशन की स्टेज पे डिफेंस काउंसिल जो है
इस पीडब्ल्यू को इसकी पुरानी स्टेटमेंट के आधार पे चाहे तो 145 के अकॉर्डिंगली कॉन्ट्राडिक्ट कर सकते हैं। क्रॉस एग्जामिनेशन की स्टेज पे क्या हो रहा है, कॉन्ट्राडिक्शन अलाउड है। अब कॉन्ट्राडिक्शन अगर हो गया इसका तो प्रोसिक्यूटर कोर्ट के सामने री एग्जामिनेशन की स्टेज पे एक्सप्लेनेशन रखवा सकते हैं कि सर इसका कॉन्ट्राडिक्शन क्यों हो रहा है। ठीक है, सो बोथ ए एंड बी शुड बी the right answer as the option is option number C जो हमारे सामने है, उसमें दोनों को ही include किया जा रहा है, so दोनों ही चीजें हमारे answer में आएंगी। Next question है question number 57 that an FIR can be used to corroborate the informant only, accused, witness, all of the above. Yes, quickly FIR का जो use है corroboration purposes के लिए, तो हम किसकी स्टेटमेंट को corroborate करवाते हैं? एक्यूज की बयान को corroborate करवाएंगे, इन्फॉर्मेंट के बयान को corroborate करवाएंगे, विटनेस को करवाएंगे, या all of the above यहाँ पे आना चाहिए। ठीक है, so most of you are giving the answer that is option number A should be there। ठीक है, लेकिन अब यहाँ पे एक छोटा सा मैं इश्यू आपके सामने रखूंगा that informant only और विटनेस, ठीक है, दोनों में इज इट नॉट समथिंग इज टू बी चूज, बिकॉज मेयरली अ पर्सन हु इज द इन्फॉर्मेंट, ठीक है, उस व्यक्ति को कोर्ट के सामने हम जब बींग अ विटनेस पेश करते हैं, ठीक है, तो उसने अगर जो FIR लिखवाया था उस FIR के आधार पे उसकी स्टेटमेंट को corroborate करवाया जाएगा, यस और नो? Are you getting my point? Yes, Sushmita. और बाकी लोग सभी? Sir, witness का point नहीं समझ आ रहा, sir. Informant को ही कर सकते हैं, sir. हाँ, क्यों तो witness का कैसे? आप ठीक कह रहे हैं. But my point is, मैं पहले तो question को थोड़ा सा screw करूँगा ना. Question की screw करना बहुत ज़्यादा important है. ठीक है? दोनों में ही, is it not we can say every person whosoever is the informant is also a witness in a case? Yes, sir. Na? Every person whosoever is the informant, he is also a witness in the case. So, as far as the concerned question is there, ठीक है, अब यहाँ पे जैसे आप लोगों ने कहा ना कि FIR can be used to corroborate the informant only, इसका मतलब सबसे पहले समझेंगे कि जैसे ये एक व्यक्ति ने FIR जो है वो लॉज करवाया, ठीक है, now this FIR is being lodged and the person whosoever is giving the FIR or lodging the FIR, that person is to be called as an informant. नंबर वन। अब ये क्योंकि FIR जो लॉज हुआ है इट इज लॉज्ड प्रायर टू द स्टार्टिंग ऑफ द इन्वेस्टिगेशन, सो इस डॉक्यूमेंट को मतलब ये जो इन्फॉर्मेंट है इसने एक स्टेटमेंट कोर्ट के सामने लिखवाया, सॉरी पुलिस वालों के सामने लिखवाया, तो जब इसने एक स्टेटमेंट पुलिस वालों के सामने लिखवाया इट इज टू बी कॉल्ड एज द प्रीवियस स्टेटमेंट ऑफ दिस पर्सन, आई एम राइटिंग ओवर हियर दैट इज द प्रीवियस स्टेटमेंट ऑफ इन्फॉर्मेंट। अब होगा क्या कि कल को जब ट्रायल शुरू होगा तो ट्रायल में हम इस व्यक्ति को इन्फॉर्मेंट कहेंगे या हम इस व्यक्ति को विटनेस कहेंगे? यस, व्हाट वी विल कॉल टू दिस पर्सन, इज इट दिस पर्सन इज इन्फॉर्मेंट ओनली और वी आर गोइंग टू कॉल दिस पर्सन एज अ विटनेस? सर सी इज मोर एप्रोप्रिएट। ठीक है, नाउ वी हैव टू कॉल दिस पर्सन एज अ विटनेस नंबर वन, तो मैं इसको PW1 बनाता हूँ और आज इसने कोर्ट के सामने अपना टेस्टिमनी है, दैट इज एग्जामिनेशन इन चीफ जो है मान लो वो रिकॉर्ड करवाया, तो प्रोसिक्यूटर APP या PP जो भी है, प्रोसिक्यूटर इस व्यक्ति की पुरानी स्टेटमेंट को कोर्ट के सामने रखेंगे और कहेंगे कि सर जो इसने FIR में लिखवाया था द सेम इज बीइंग स्टेटेड बाय दिस पर्सन ड्यूरिंग द ट्रायल स्टेज आल्सो, तो 157 इंडियन एविडेंस एक्ट के अकॉर्डिंगली हम इसकी स्टेटमेंट को corroborate करवाना चाहते हैं, because it is the previous statement of this person given to a person conducting the investigation and hence that statement is not affected by 162 CRPC. ठीक है, 162 से restrict नहीं हुआ क्योंकि it is recorded prior to the starting of the investigation, तो 157 allow कर देगा। अब यहाँ पे मसला ये है
कि नाउ द एफआईआर इज यूज टू कॉरोबोरेट द विटनेस, ठीक है, बिकॉज दिस पर्सन, अब यहाँ पे इन्फॉर्मेंट भी no doubt it is perfectly fine that the same informant is to be called as a witness in the trial stage, lekin kyunki trial mein corroboration kiya jata hai to hum wahan pe us vyakti ko technically informant ke naam se denote na karte hue witness ke naam se denote karte hain, and hence option number c should be the more appropriate answer to this. Agar yahan pe a and c theek hai dono hota to hum ise mark karte kyunki dono hi theek hai ek taraf se, ठीक है, बट द पॉइंट इज कि हम किस तरीके से इस चीज को समझेंगे वो इंपॉर्टेंट. ठीक है, कमिंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 58 आप लोग की स्क्रीन पे, दैट एवरी इंफॉर्मेशन रिलेटिंग टू द कमीशन ऑफ अ कॉग्निजिबल ऑफेंस शैल बी साइंड बाय द पर्सन गिविंग इट इफ गिवन ओरली एंड रिड्यूस्ड टू राइटिंग बाय द पुलिस ऑफिसर, इफ गिवन इन राइटिंग टू द पुलिस ऑफिसर, वेदर गिवन इन राइटिंग और रिड्यूस्ड इनटू राइटिंग, एंड लास्ट वन इज नन ऑफ द अबव, व्हिच इज The most suitable answer, 154 का subsection 1 जो है, 154 subsection 1, that is to be applied. Every information orally given to a police officer and that statement is reduced into writing, or every statement which is given in writing to the police officer and signed by that person. Shalini, आप A कह रहे हैं, जल्दी से 154 निकालो, subsection 1 निकालो और तीसरी चौथी लाइन पे जाओ, ठीक है, थर्ड और फोर्थ लाइन पे जाओ, यू विल गेट द आंसर, जल्दी से क्विक. ठीक है, मोस्ट ऑफ यू आर गिविंग द आंसर सी, दैट इज इफ इट इज ओरली गिवन एंड रिड्यूस्ड इनटू राइटिंग बाय द पुलिस ऑफिसर, और इफ इट इज गिवन इन राइटिंग टू द पुलिस ऑफिसर, बोथ द थिंग्स आर देयर, बट ठीक है, अब इसमें ऑप्शन जो है यहाँ पे वैसे ए लिखा है, लेकिन हम एक बार 154 में जाएंगे, जस्ट सर सी होना चाहिए ना इसका. हाँ, जस्ट होल्ड, मैं एक बार 154 को रीड डाउन कर देता हूँ ताकि सभी की क्लेरिफिकेशन आ जाए. ठीक है, आंसर के में कुछ एक आंसर्स गलत हो जाते हैं. लिखा हुआ है दैट एवरी इंफॉर्मेशन रिलेटिंग टू अ कमीशन ऑफ अ कॉग्निजिबल ऑफेंस इफ गिवन ओरली टू द ऑफिसर इन चार्ज ऑफ द पुलिस स्टेशन शैल बी रिड्यूस्ड इनटू राइटिंग अंडर हिज डायरेक्शन एंड रेड ओवर द इंफॉर्मेंट, एंड एवरी इंफॉर्मेशन वेदर गिवन इन राइटिंग और रिड्यूस्ड इनटू राइटिंग एज अ फोर्स. ठीक है, वेदर गिवन इन राइटिंग जो है वो ऑप्शन नंबर बी में आपका आ रहा था ना. ठीक है, तो दैट इज टू बी सीन ओवर हियर, यहाँ पे जो आंसर है दैट इज रॉन्ग. ठीक है, आंसर नंबर सी जो है वो यहाँ पे आना चाहिए. ठीक है, दैट इज इफ एनी स्टेटमेंट इज गिवन इन राइटिंग टू द पुलिस ऑफिसर दैट मस्ट बी साइंड बाय दैट पर्सन. ठीक है, दैट इज ऑल्सो टू बी कंसीडर्ड एज अ इंफॉर्मेशन गिवन अंडर 154 सबसेक्शन 1 इट्स. ठीक है, कमिंग टू द नेक्स्ट वन, ये कुछ एक आंसर्स में गड़बड़ हो जाती है. ठीक है, द टाइम ऑफ प्रिपेयरिंग द आंसर, सो आई विल रेक्टिफाई इट एंड ओनली देन आई विल सप्लाई टू यू. अगला सवाल है दैट एनी मजिस्ट्रेट हु इज एम्पावर्ड टू टेक कॉग्निजेंस अंडर सेक्शन 190 इज कॉम्पिटेंट टू ऑर्डर द इन्वेस्टिगेशन अंडर 156(3) इन अ कॉग्निजिबल केस नॉन कॉग्निजिबल बोथ ए एंड बी नन ऑफ द अबव. बड़ा ही सिंपल सवाल है. यस, एनी मजिस्ट्रेट हु इज एम्पावर्ड टू टेक कॉग्निजेंस अंडर 190 इज कॉम्पिटेंट टू ऑर्डर एक सौ छप्पन तीन किसकी बात करता है शालिनी? यस, cognizable offense की करता है, non cognizable की. Any magistrate who is empowered to take cognizance under 190 is competent to order the investigation under 156(3) in a cognizable case, non cognizable case, both A and B or none of the above. कुछ एक लोग C की तरफ जा रहे हैं. सुष्मिता का आंसर चेंज हो गया, दैट इज ए शुड बी देयर. देखो, नॉन कॉग्निजिबल केस में अगर इन्वेस्टिगेशन का ऑर्डर मजिस्ट्रेट को देना है तो दैट विल बी गिवन अंडर 155. 156(3) जो है दैट इज प्योरली टॉकिंग अबाउट द कॉग्निजिबल ऑफेंसेस. जस्ट होल्ड ऑन. या सो अब आप यहाँ पे देखें ना, जो क्वेश्चन है वो यहाँ से उठा है. एनी मजिस्ट्रेट एम्पावर्ड अंडर सेक्शन नंबर 190 मे ऑर्डर सच एन इन्वेस्टिगेशन एज अबव मेंशन. कौन सी इन्वेस्टिगेशन की बात कर रहा है? इन्वेस्टिगेशन इन अ कॉग्निजिबल केस. ठीक है, सो आंसर शुड बी ऑप्शन नंबर ए, दैट इज कॉग्निजिबल ऑफेंस. नॉन कॉग्निजिबल में मजिस्ट्रेट को अगर इन्वेस्टिगेशन का ऑर्डर देना है तो वो 155 के अंदर जाएगा, ना कि 156 सबसेक्शन 3 के अंदर. ठीक है, अगला सवाल है, बहुत ही सिंपल सवाल है. द इन्वेस्टिगेशन इज अ प्रेरोगेटिव ऑफ एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, जुडिशरी एंड पुलिस, नन ऑफ द अबव. इन्वेस्टिगेशन इज अ प्रेरोगेटिव ऑफ एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी,
जुडिशरी एंड पुलिस, नन ऑफ द अबव. बेस्ट सुटेबल आंसर निकालो. इन्वेस्टिगेशन कौन करता है? जुडिशरी करता है, जुडिशरी और पुलिस दोनों मिलके करते हैं, एग्जीक्यूटिव अथॉरिटीज करती हैं, या नन ऑफ द अबव? ऑप्शन नंबर ए यू पीपल आर रेफरिंग. ठीक है, ऑप्शन नंबर इज द राइट आंसर. अगला सवाल है सुष्मिता, व्हाई यू आर सेइंग नन ऑफ द अबव? यस, तो एग्जीक्यूटिव कैसे, मतलब पुलिस को हम एग्जीक्यूटिव में लेकर आए? पुलिस, नो नो, पुलिस अथॉरिटीज आर कंसीडर्ड टू बी द एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी. यस, आप वहां पे मत जाना, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट एटसेट्रा पे वहां मत जाना. इट इज द एग्जीक्यूटिव माइंड ऑफ द पुलिस अथॉरिटीज बाय व्हिच दे यूज टू गो फॉर द इन्वेस्टिगेशन एटसेट्रा. यस, so it, these are considered to be the executive authorities, those authorities who are going to implement the law. Okay, D should not be the answer over here. Option number A is the right answer. So police ko consider kar, actually I was confused ki enforcement, law enforcement agencies. Nahin, kabhi bhi aise sawal aaye na, to itna us technical sense mein nahi jana hai. Just go for that there are three organs of the government, na? That is legislature, executive and judiciary. So judiciary is not going to investigate the case, legislature is not going to investigate the case, rather the executive jo hamari authorities hai usi mein police is one of them. theek hai, lekin kya sirf police karti hai? The answer is no. Custom authorities also used to investigate, other special laws ke andar alag alag departments investigate karte hain, so executive is the appropriate answer. Chale, coming to the next question, the power of police to investigate, to conduct further investigation even after laying the final report is recognized under which section? Bahut hi simple sawal hai, haste haste jawab aa jayega. 173 subsection 8 jo hai, it talks about that the police authorities can conduct further investigations even after the submission of the final reports. Theek hai, agla sawal, in filling the blank here, dash offense, the accused when granted bail can be released only if he has furnished the bail. In dash offense, the accused when granted bail can be released only if he has furnished the bail. Bailable offense, non-bailable, bailable as well as non-bailable, none of the above. सोच समझ के जवाब, सोच समझ के, जल्दबाजी नहीं. बिलेबल नॉन बिलेबल का कैटेगराइजेशन समझो, उसके बाद जवाब दो. ठीक है, टू ऑफ यू हैव गिवन द आंसर दैट इज बोथ बिलेबल एंड नॉन बिलेबल शुड बी देयर. That is, unless and until the accused is furnished the bail, he can't be released. Yes. बाकी लोग बड़े साइलेंट है, ये शालिनी सी आंसर दे रहे हैं. ठीक है, बिकॉज देखो ना, सी आंसर आपका ठीक है सभी का, बिकॉज चाहे बेलेबल ऑफेंस हो चाहे नॉन बेलेबल हो, एक्यूज को हम तब तक रिलीज नहीं कर सकते जब तक वो बेल बॉन्ड जो है वो फर्निश ना करे. एंड हेंस द आंसर गिवन बाय यू पीपल इज परफेक्टली फाइन. कमिंग टू द नेक्स्ट वन, ठीक है, अगला सवाल जो है, टू मूव एन एप्लीकेशन अंडर 438 ऑफ द सीआरपीसी, द एप्रिहेंशन ऑफ अरेस्ट मस्ट बी इन रेफरेंस टू अ बिलेबल ऑफेंस, नॉन बिलेबल और कॉग्निजेबल, बिलेबल और नॉन बिलेबल, एंड द डी इज नॉन बिलेबल ऑफेंस. टू मूव एन एप्लीकेशन ऑफ 438, एंटीसिपेटरी बिल की बात हो रही है, किस तरीके का अपराध होना चाहिए? नॉन बिलेबल और कॉग्निजेबल, बिलेबल और नॉन बिलेबल, बिलेबल ऑफेंस, नॉन बिलेबल ऑफेंस. ठीक है, बी और डी में अटक गए हैं कुछ एक लोग. ठीक है, सम ऑफ यू आर गिविंग द आंसर दैट इज डी, एंड फ्यू ऑफ यू आर गिविंग द आंसर दैट इज बी, नॉन बिलेबल और कॉग्निजेबल, और कॉग्निजेबल का ध्यान रखिए. जल्दी से 438 निकालते हैं. ठीक है, लेट अस सी, वहां पे जो है दोनों चीजों की बात है या सिर्फ एक ही चीज की बात है? सुष्मिता आप जल्दी से निकालें, ठीक है, और बाकी लोग भी देखेंगे. ठीक है, एंड लेट अस गो फॉर द फर्स्ट पैराग्राफ ऑफ सेक्शन नंबर 438.
सुरेंद्र कह रहे सर ओनली नॉन बिलेबल थिंग्स. देखो क्लेरिफिकेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट ना. Unless and until सवाल जो है वो गलत हो जाता है. लिखा है when any person has a reason to believe that he may be arrested on an accusation of having committed a non-bailable offense, he may apply to the High Court or to the Court of Sessions for the direction under this section, and that court may, if it thinks fit, direct in such event of arrest that he shall be released on bail. क्या यहाँ पे कोई cognizable, non-cognizable का criteria mention है? Yes, Sushmita. No, sir. Okay, cognizable, non-cognizable does not create any difference. The main point is whether the offense is of non-bailable nature or not. ठीक है, अब यहाँ पे तो जो करेक्ट आंसर है दैट शुड बी ऑप्शन नंबर डी. बिकॉज देखो ना, अब यहाँ पे एक छोटा सा लॉजिक समझ लो. कॉग्निजिबल ऑफेंस हो, नॉन बिलेबल हो, या नॉन कॉग्निजिबल ऑफेंस हो और नॉन बिलेबल, दोनों ही केसेस में अ पुलिस ऑफिसर कैन अरेस्ट अ पर्सन. ठीक है, नंबर वन, कॉग्निजिबल केसेस में तो बिना वारंट के कर लेगा, नॉन कॉग्निजिबल में विद वारंट करेगा. लेकिन अगर विद वारंट भी करेगा तो उसको बेल लेने के लिए कोर्ट में ही जाना है. सो बिकॉज इट इज अ नॉन बेलेबल ऑफेंस, तो 438 का जो बेसिक क्राइटेरिया एंटीसिपेटरी बेल्स का रखा गया वो ये कि नॉन बेलेबल ऑफेंस को कैसे बेलेबल में कन्वर्ट करवाया जाए. तो नॉन बेलेबल को बेलेबल में कन्वर्ट करवाने का तरीका है 438, जो हमारा सीआरपीसी का है. 438 ये कहता है दैट एनी ऑफेंस व्हिच इज अ नॉन बेलेबल नेचर, आप अगर आपको एप्रिहेंशन है कि आपका अरेस्ट किया जा सकता है, यू कैन गो टू द कोर्ट ऑफ सेशंस और टू द हाई कोर्ट एंड यू कैन गेट द ऑर्डर्स फॉर द एंटीसिपेटरी बेल. अगर ऑर्डर्स फॉर एंटीसिपेटरी बेल आपको मिल जाते हैं, सो द मोमेंट द पुलिस कम्स टू अरेस्ट यू, और यहाँ पे एक बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है, और 438 में लास्ट क्लॉज है ना, उसको भी रेफरेंस में रखूंगा यहाँ पे, कि जब भी पुलिस ऑफिसर अगर आपको अरेस्ट करने आते हैं कॉग्निजेबल केस में, तो आप पुलिस ऑफिसर्स को अपना एंटीसिपेटरी बेल का ऑर्डर दिखा दोगे, और अगर आपने बेल ऑलरेडी फर्निश कर रखी है तो फिर आपको पुलिस वालों को बेल फर्निश करने की आवश्यकता भी नहीं. ठीक है, दो चीजें होती है एंटीसिपेटरी बेल्स में, स्टेट टू स्टेट वेरी कर जाता है. तरीका ये है कि जब कोर्ट एंटीसिपेटरी, मेरा पहले मेरे को क्लियर करने दो, फिर उसके बाद क्वेरी अगर होगी तो मैं लीड करता हूं, कि अगर एंटीसिपेटरी बेल पे कोर्ट ने एंटीसिपेटरी बेल अलाउ करते हुए पहले ही आपसे बेल बॉन्ड एटसेट्रा रखवा लिए हैं, तो द थिंग्स आर फाइन, आपको ऑर्डर मिल जाएगा, ऑर्डर में लिखा गया होगा दैट द बेल हैज बीन फर्निश्ड बाय दिस कंसर्न पर्सन, सो ही शुड नॉट बी टेकन इन कस्टडी. ठीक है, he should not be taken in custody. तो जब पुलिस आएगी आपको वो बेल का ऑर्डर दिखाना है, and you will not be taken into the custody. Number two, कि मतलब डिटेन करके नहीं रख सकते ना. और number two, कि अगर मान लो non-cognizable केस था और कोर्ट ने व्यक्ति के अगेंस्ट वारंट जारी कर दिया, तो वैसे तो कोर्ट ने क्या दे रखा है, एंटीसिपेटरी बेल दे रखा है. दूसरी तरफ कोर्ट ने वारंट इश्यू कर दिए, तो ये जो वारंट जारी किए जाएंगे those will be the bailable warrants to be issued by the court. Otherwise, अगर court non-bailable warrant जारी कर देता है, तो court के अपने ही दोनों orders में inconsistency develop हो जाती है. Section number 438 का last subsection आपको जो है ये बात बताता है कि अगर कभी भी किसी व्यक्ति को anticipatory bail मिली हुई हो और court ने उस व्यक्ति को अपनी presence को court में ensure करवाने के लिए warrant जारी करने हैं, तो वारंट जनरली आप लोग नॉन कॉग्निजेबल केसेस में करोगे ना, तो वहां पे जब वारंट जारी किया जाएगा तो वारंट शुड बी ऑफ द बिलेबल नेचर, ताकि जब एक्यूज्ड के सामने पुलिस वाले जाएं तो वो बिलेबल वारंट उनको दिखाएंगे, एक्यूज्ड अपनी बेल फर्निश करेंगे, एंड इन द नेक्स्ट स्टेट ऑफ हियरिंग ही विल बी देयर इन द कोर्ट. तो इधर इट इज अ कॉग्निजेबल केस और इट इज अ नॉन कॉग्निजेबल केस, डजंट मैटर, बट द पॉइंट इज ऑफेंस शुड बी ऑफ नॉन बिलेबल नेचर. अब पूछो क्वेरी क्या है. सर मेरा पॉइंट ये था, मतलब 438 का कॉन्सेप्ट तो क्लियर हो गया, लेकिन जैसे मैंने बी ऑप्शन करा था ना सर, नॉन बेलेबल और कॉग्निजेबल, तो मेरा उसके पीछे ये लॉजिक था कि जो नॉन बेलेबल ऑफेंसेस होते हैं वो ऑब्वियसली कॉग्निजेबल होंगे, तो ऐसा कोई ऑफेंस है जो नॉन बेलेबल? ये आपने कहां से पढ़ लिया कि नॉन बेलेबल ऑफेंसेस हमेशा कॉग्निजेबल होंगे? नहीं सर, मैं ये नहीं कह रही हूँ भाई, तो पूछ रही हूँ क्वेश्चन की, मतलब जो मैं सोच रही हूँ वो ऐसा कोई ऑफेंसेस मैक्सिमम है जो नॉन बेलेबल भी हो और साथ में नॉन कॉग्निजेबल भी हो? ऐसे बहुत सारे ऐसे ऑफेंसेस हैं हमारे शेड्यूल के अंदर जो नॉन बेलेबल होने के साथ साथ कॉग्निजेबल हैं.
कुछ एक ऐसे मिल जाएंगे जो नॉन बिलेबल हैं और नॉन कॉग्निजिबल है, ठीक है। आपका शेड्यूल जो है वो क्लासिफिकेशन जब करता है कॉग्निजिबल नॉन कॉग्निजिबल की, बिलेबल नॉन बिलेबल की, तो दैट इज द ओनली क्राइटेरिया ऑन द बेसिस ऑफ व्हिच इट विल बी क्लासिफाइड। आई विल कम टू सर्टेन सेक्शन, सुरेंद्र ने एक एग्जाम्पल में दे दिया सेक्शन नंबर 505, ठीक है। एक बार जरा शेड्यूल निकाल लो, मैं कुछ एक ब्रीफ में आपको बता ही देता हूँ जस्ट, ठीक है। कभी भी कोई पूछ ले ये एकेडमिक्स में या अलग अलग जगह पे जब बच्चे पढ़ते हैं तो बीच बीच में एक मिथ बता दिया जाता है दैट एवरी ऑफेंस व्हिच इज कॉग्निजिबल इट इज नॉन बिलेबल एंड एवरी ऑफेंस व्हिच इज नॉन कॉग्निजिबल इज बिलेबल, ठीक है। ऐसा नहीं है। नाउ लेट मी शो यू, मेरे सामने दो सेक्शन दिख रहे हैं, ये देखो सुष्मिता आप अगर स्क्रीन पे फोकस कर रहे हो तो 166 कैपिटल ए और 166 कैपिटल बी का मैं यहाँ पे रेफरेंस लेता हूँ। 166 कैपिटल ए, पब्लिक सर्वेंट डिसओबेइंग द डायरेक्शंस अंडर लॉ, ऑफेंस कैसा है कॉग्निजिबल लेकिन नेचर क्या है बिलेबल है। नॉन ट्रीटमेंट ऑफ द विक्टिम बाय हॉस्पिटल, ऑफेंस है नॉन कॉग्निजिबल लेकिन है बिलेबल, ठीक है। तो द क्राइटेरिया इज गिवन इन द शेड्यूल इटसेल्फ। 166 अगर आप देखिए तो नॉन कॉग्निजिबल है बिलेबल है, 167 आप देखें तो cognizable है और बिलेबल है। तो इट इज द ओनली थिंग दैट इज द शेड्यूल व्हिच वी आर टॉकिंग अबाउट, इट विल टेल यू दैट कौन सा ऑफेंस बिलेबल होगा, कौन सा नॉन बिलेबल, कौन सा cognizable, कौन सा नॉन cognizable। ये जो एक क्राइटेरिया हम समझते हैं या पढ़ाया जाता है एकेडमिक्स में कि नॉन बिलेबल जो है वो cognizable होंगे और बिलेबल ऑफेंस जो है वो नॉन cognizable होंगे, इट इज outrightly an absurd manner to understand this particular thing, ठीक है। इसका ध्यान रखना है कि ऐसा नहीं है, क्लियर, इज इट क्लियर, यस। चलो सो बाय दिस वी आर क्लोजिंग द सेशन फॉर टुडे, ठीक है। हमारे आज जो क्वेश्चंस हुए हैं मेरे ख्याल से 63 तक के आसपास हो गए, बाकी रेस्ट टुमारो वी आर गोइंग टू क्लोज दिस पर्टिकुलर सेट, ये वाला एरिया क्लोज हो जाएगा और उसके बाद आपका जो है 265 कैपिटल ए से मतलब प्ली बार्गेनिंग से लेके राइट टेल सेक्शन नंबर 484 तक का जो एरिया है वो लास्ट सेट में हम लोग कवर करेंगे। उस सेट में आपके जो क्वेश्चंस हैं वो बड़े ऑफ बीट एरिया से पूछे जाते हैं, तो विल ट्राई टू डिस्कस ऑल दोस क्वेश्चंस व्हिच आर रिलेवेंट एज फार एज द एग्जाम्स आर कंसर्न। कल की मैं कोशिश करूंगा अगर मैं क्लास ना 7-7:30 ले पाऊँ, ठीक है, बिकॉज थोड़ा सा क्लास को मुझे स्ट्रेच ऑन करना पड़ेगा तभी टाइमली ये सीआरपीसी हमारा ओवर हो पाएगा। तो बी प्रिपेयर्ड कि शायद कल की क्लास हमारी 7 रहे, ठीक है, बाकी विल सी, ठीक है। चलिए थैंक यू सो मच टू एवरीवन, विल मीट टुमारो सेम टाइम नेक्स्ट।